श्री गणेश जी भगवान की जय, श्री सीता माता की जय, श्री रामचंद्र भगवान की जय, श्री हनुमान बाबा की जय। हे कछु फल अनुसंधाना, भूप विवेकी परम सुजाना, करई धर्म करम मन बानी, वासुदेव अर्पित न प्रज्ञानी। राजा के हृदय में किसी फल की टहो कामना न थी। राजा बड़ा ही बुद्धिमान और ज्ञानी था। वह ज्ञानी राजा कर्म मन और वाणी से जो कुछ भी धर्म करता था, सब भगवान वासुदेव के में अर्पित करके करता था। चढ़ी कर बरबाजी बार एक राजा, मज्ञा कर सब साजी समाज। विंध्याचल गंभीर बन गया, मृग प्रतिनित बहुमात भय। एक बार वह राजा एक अच्छे घोड़े पर सवार होकर शिकार का सब सामान सजाकर विंध्याचल के घने जंगल में गया और वहां उसने बहुत से उत्तम हिरण मारे। हिरत विपिन देख बराहु, जनु बन दे शीघ्र शीघ्राहु। बड़ प्रबोध नहीं सामात मुख माही, मनहु क्रोध बस गित नाही। राजा वन में फिरते हुए एक सुअर को देखा। दांतों के कारण वह ऐसा दिख पड़ता था मानो चंद्रमा को ग्रस कर और मुंह में पकड़ा रखा है। राहु वन में जा छिपा हो। चंद्रमा बड़ा होने से उसके मुंह में समाता नहीं है और मानो क्रोधवश वह भी उसे उगलता नहीं है। कोल कराल गुजसन छवि गाई, तनु विशाल पिवर अधिकाई। धुरत धुरात है अरु पाए, चकित विलोकत कान उठाए। यह तो सुअर के भयंकर दांतों की शोभा कही गई। इधर उसका शरीर भी बहुत विशाल और मोटा था। घोड़े की आहट पाकर और वह घुर्राता हुआ कान उठाए चौकन्ने होकर देख रहा था। नीलमहीधर शिखर सम देखी विशाल बाहु, चपे चले सहन सुकुटी नृपहा की न होए ब्याहु। सियावर राम प्रभु राम मेरे प्रभु राम, मंगल भवन मंगल हारी। देव सुदशरथ जन बिहारी। नील पर्वत के शिखर के समान विशाल शरीर वाले उस सुअर को देखकर राजा घोड़े को चाबुक लगाकर तेजी से चला और उसने सुअर को ललकारा कि अब तेरे बचाव नहीं हो सकता। आवत देखी अधिक रवबाजी, चलु बारावत व्यति भाजी। तुरंत कीनन संधाना, वहीं मिल गयो विलोकत बाना। अधिक शब्द करते हुए घोड़े को वह अपनी तरफ आता देखो सुअर पवन के वेग से भाग चला। राजा ने तुरंत ही बाण को धनुष पर चढ़ाया। सुअर बाण को देखते ही धरती में दुबक गया। तक्की तक्की तीर महिष चलावा,
कर छर सुअर शरीर बचा प्रगट तुरत जाई मृग भागा रस बस भूप चले सगला आगाम। राजा तब ताक कर तीर चलाता है, परंतु सुअर छल करके शरीर को बचा जाता है। वह पशु कभी प्रकट होता और कभी छिपता है हुआ भाग जाता है, और राजा को क्रोध हो के वश उसके साथ पीछे लगा चला जाता है। गयो दूरी घन गहन बड़ाऊ जहनाही कछ बाजी अति कल बन विपुल कलेसु तदपि नामृग मग तजै नरेसु। सुअर बहुत देर ऐसे घने जंगल में चला गया जहाँ हाथी घोड़े निभाग नहीं था। राजा बिल्कुल अकेला था और वन में कलेश भी बहुत था, फिर भी राजा ने उस पशु का पीछा नहीं छोड़ा। कोल बिलो की भूप बड़ धीरा भागी बैठगी गुहा गंभीरा अगम देखी नप अति पछता फिर महावन परे भूला राजा को बड़ा धैर्यवान देखकर सुअर भागकर पहाड़ की एक गहरी गुफा में घुसा। उसने जाना कठिन देखकर राजा को बहुत पछतावा कर लौटना पड़ा और उस घोर वन में रास्ता भूल गया। खेद खिन छोते राजा बाजी समय खोजत व्याकुल सरित सच जल बिनु भयो अचेत सिया राम मेरे प्रभु राम सियावर राम मंगल भवन मंगल हारी प्रभु सुदशरथ अचर बिहारी फिरत विपन्न आश्रम एक देखा। बहुत परिश्रम करने से थका हुआ और घोड़े समेत भूख प्यास से व्याकुल राजा नदी तालाब खोजता पानी बिना बेहाल हो गया। फिरत विपन्न आश्रम एक देखा तह बसने प्रतिकट मुनि बेसा जासु देसन पलीन छड़ा समर सेन तजी गयो पहराई। वन में फिरते फिरते उसने एक आश्रम देखा। वहाँ कपट से मुनि का वेश बनाए एक राजा रहता था, जिसका देश राजा प्रताप भानु उन्हें छीन लिया था, जो सेना को छोड़कर युद्ध में भाग गया था। समय प्रताप भानु कर जानी आपन अति समय अनुमानी गयो न ग्रह मन बहुत गलानी मिलन राजहीन अभिमानी। प्रताप भानु का समय अच्छा दिन जानकर और अपना कुसमय बुरे दिन अनुमान कर उसके मन में बड़ी गलानी हुई। इससे वह ना तो घर गया और ना ही अभिमान होने के कारण राजा प्रताप भानु से नहीं मेल किया। सरौर मारी अकर जी मेरा विपन बसई तापस के साजा तासु समीप गवन न पकी
यह प्रताप रबीते सब जब चीना। दरिद्र की भांति मन ही में क्रोध को मारकर वह राजा तपस्वी के वेश में वन में रहता था। राजा प्रताप भानु उसी के पास गया और उसने तुरंत पहचान लिया कि यह प्रताप भानु है। राउत त्रसित नहीं सो पहचाना, देखी सब महामुनि जाना। उतरे तो रगते कीन प्रणामा, परम चतुर ना केहू निज नामा। राजा प्यासा होने के कारण व्याकुलता में उसे पहचान ना सका। सुंदर वेश देखकर राजा ने उसे महामुनि समझा और घोड़े से उतारकर उसे प्रणाम किया, परंतु वह चतुर होने के कारण राजा ने उसे अपना नाम नहीं बताया। दशरथ विलोकिते सर्वरुदीन दिखाय, मंचन पान समेत घाय, कीन पति हर्षाय सिया। हाँ मेरे प्रभु राम सियावर राम, मंगल भान मंगल हारी। प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी। राजा को प्यासा देखकर उसने सरोवर दिखला दिया। हर्षित होकर राजा ने घोड़े सहित उसमें स्नान और जलपान किया। सियावर राम मेरे प्रभु राम सियावर राम।